धूप धब्बे डालती चीकू घोंसले में। एक हल्की हवा पत्तियों को हिलाती है, जिससे कोमल फुसफुसाते शब्दों की एक सिम्फनी बनती है जो हरे भरे विस्तार में गूंजती है। चीकू का छोटा घोंसला खतरनाक तरीके से झूलता है, जो ऊंचे पेड़ों और उलझी हुई बेलों के बीच एक नाजुक पालना है। हवा नम मिट्टी और खिलते फूलों की खुशबू से भरी हुई है। एक जीवंत जीवन का ताना बाना छोटे पक्षी के चारों ओर खुल रहा है। चीकू अपने झूलते घर में सुरक्षा की लालसा महसूस करती है। उसका छोटा सा दिल एक साधारण इच्छा से भरा है। काश मेरा घर और मजबूत होता, चीकू फुसफुसाती है। उसकी आवाज जंगल के प्राचीन गीत की पृष्ठभूमि में एक फुसफुसाहट मात्र है। तूफान अपना कहर बरपाता है, जो चीकू के घोंसले को फाड़ने की धमकी देता है, क्योंकि हवा शाखाओं के माध्यम से चीखती है। घबराया हुआ चीकू उड़ान भरता है, पास के बरगद के पेड़ के ऊंचे आलिंगन में शरण लेता है। प्राचीन वृक्ष अराजकता के बीच सांत्वना प्रदान करता है। डरो मत चीकू, मेरी शाखाएं हमेशा तुम्हारा साथ देंगी। चीकू को राहत की लहर महसूस होती है, क्योंकि मजबूत स्थिर शाखाएं उसे तूफान से आश्रय देती हैं। बरगद के विशाल चंदवा के नीचे चीकू एक मजबूत शाखा पर बैठा है। उसकी आवाज गाने में उठ रही है। प्राचीन वृक्ष सुनता प्रतीत होता है। उसकी पत्तियां चीकू की धुनों पर तालियां बजाती हुई फड़फड़ाती हैं। हर गुजरते दिन के साथ उनका बंधन गहरा होता जाता है। लड़के और पेड़ के बीच एक अनकही दोस्ती खिलती है। वन के प्राणी एकत्र होते हैं। खरगोश, हिरण, बंदर और गिलहरियां संगीत और पेड़ की उदार छाया से आकर्षित। हरा भरा और मधुरता का आश्रय, जहां बरगद के पेड़ की चौकसी में प्रकृति और दोस्ती आपस में गुंथी हुई है। जंगल के घने आवरण के नीचे आकृतियां उभरती हैं। उनकी उपस्थिति शांत परिदृश्य पर एक कठोर घुसपैठ है। लकड़हारे एक विशाल बरगद के पेड़ की ओर बढ़ते हैं। उनकी निगाहें विनाश पर टिकी हैं। सूर्य पत्तियों से छनता है। पेड़ की प्राचीन गांठदार जड़ों पर धब्बेदार छाया डालता है। कुल्हाड़ियां ऊंची उठाई जाती हैं, जो धूप में भयावह रूप से चमक रही हैं, एक घातक प्रहार करने के लिए तैयार है। एक हताश चीख हवा में गूंजती है। एक अकेली आवाज खतरे में पड़े विशालकाय की रक्षा में उठती है। बचाओ, कोई मेरे दोस्त, पेड़ को बचाओ। आवाज जंगल में गूंजती है। आसन्न विनाश के खिलाफ एक गुहार। जंगल में गहराई में वन जानवरों की हलचल आसन्न खतरे से सचेत। खरगोश झाड़ियों से गुजरते हैं, हिरणों को आसन्न खतरे की चेतावनी देते हैं। गिलहरियां तुरंत फुसफुसाती हैं, जो चंदवा में ऊंचे झूलते बंदरों को चेतावनी फैलाती हैं। एकजुट मोर्चा बनता है, क्योंकि जानवर इकट्ठा होते हैं। उनकी निगाहें आ रहे लकड़हारों पर टिकी होती हैं। उनकी निगाहों में एक मौन विनती होती है। हिरण आगे बढ़ता है। उसकी आवाज जंगल की ताकत से गूंजती है। यह पेड़ हमारा घर है, हम इसे कटने नहीं देंगे। विशाल बरगद के पेड़ के नीचे एक नाटक चल रहा है, क्योंकि बंदरों ने ऊपर से चौंके हुए लकड़हारों से कुल्हाड़ियां छीन ली। एक प्राचीन पेड़ पर गिलहरियों की हलचल, उनकी तेज आवाजें चंदवा से गूंजती हैं। लकड़ी काटने वाले दहशत में आ जाते हैं, क्योंकि वे अपने काम को छोड़ देते हैं। उनके चेहरों पर डर अंकित होता है। जंगलों में विद्रोह की ऊर्जा गूंजती है। प्रकृति अपनी रक्षा के लिए उठ रही है। अराजकता के बीच चीकू की आवाज गूंजती है। एकता की एक विजयी घोषणा। दोस्ती सबसे बड़ी ताकत है। बरगद का पेड़ ऊंचा खड़ा है, लचीलेपन का प्रतीक और दोस्ती के अटूट बंधन। बरगद का पेड़ ऊंचा है, जिसकी प्राचीन जड़ें पृथ्वी के हृदय में गहराई तक जाती हैं। धूप पेड़ों की छाया से गुजरती है, जो जंगल के फर्श पर प्रकाश और छाया का एक मोज़ेक बनाती है। बरगद के पेड़ का पुराना गांठदार तना चीकू पर दयालुता से मुस्कुराता हुआ प्रतीत होता है। बरगद का पेड़ अपनी बुद्धिमत्ता देते हुए पत्तों के माध्यम से फुसफुसाता है। देखो चीकू, जब हम सब एक साथ खड़े होते हैं तो कोई भी हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकता। उस दिन से जानवरों और पक्षियों ने इसे मित्रता वृक्ष नाम दिया। हर भोर चीकू लौटता है। उसके गीत एक जीवंत अनुस्मारक है। साथ रहना ही सच्ची ताकत है।